नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी खांसी को दूर करने के लिए कुछ एक होममेड रेमेडीज़ के बारे में जानते हैं, बहुत ही आसान दवाओं के बारे में। वैसे तो आप जान लीजिए कि खांसी 3 सप्ताह से ज़्यादा रह जाए तो टीबी की संभावना हो सकती है, इसलिए डॉक्टर से ज़रूर दिखाएं। लेकिन जब स्टार्टिंग लेवल पे खांसी हो तो उसके लिए बहुत ही साधारण घरेलू उपाय हम आपको बता रहे हैं। नींबू में काली मिर्च, नमक एवं शक्कर भरकर गर्म करके चूसने से खांसी, श्वास और ज्वर में लाभ होता है, यानी कि आपको बुखार है तो वो भी उतर जाता है। खट्टी चीज़ें सेवन करने से खांसी बढ़ती है। सामान्यतः खांसी वाले रोगी नींबू का सेवन न करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। सर्दी खांसी की शिकायत होने पर गर्मी में ठंडे पानी के साथ और सर्दी के मौसम में गर्म पानी के साथ नारंगी का रस पीने से लाभ होता है, अथवा खांसी जुकाम होने पर नारंगी के रस का 1 गिलास हर रोज़ पीने से लाभ होता है। स्वाद के लिए नमक या मिश्री डालकर आप पी सकते हैं। बच्चों को नियमित रूप से मीठी नारंगी का रस पिलाते रहने से सर्दी की ऋतु की कोई बीमारी नहीं होती है। दूध पीते बच्चों के लिए यह अति लाभदायक है, इससे शक्ति भी बढ़ती है। बच्चों को जितना दूध पिलाएं उसमें कुछ दूध का एक हिस्सा मीठे संतरे का रस मिला करके पिलाएं। यह बच्चों का पौष्टिक पेय है, इससे शरीर का वजन भी बढ़ता है। मौसमी के रस में रस का आधा भाग गर्म पानी, जीरा, सौंठ मिला करके पीने से दमा खांसी में लाभ होता है। 1 गिलास पके हुए सेब के रस में मिश्री मिला करके सुबह पीते रहने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। हर रोज़ पके हुए मीठे सेब खाते रहने से भी सूखी खांसी में लाभ होता है। मानसिक रोग, कफ, खांसी, यक्ष्मा में सेब का रस तथा इसका मुरब्बा सेवन करना लाभदायक होता है। अंगूर खाने से फेफड़ों को शक्ति मिलती है, जुकाम खांसी दूर होती है, कफ बाहर आ जाता है। अंगूर खाने के बाद पानी न पिएं, इस बात का ध्यान रखें। दमे में अंगूर खाना बहुत लाभदायक होता है। यदि थूकने में रक्त आता हो तब भी अंगूर खाने से लाभ होता है। 1 चम्मच पिसा हुआ आंवला 1 चम्मच शहद में मिलाकर के दिन में 2 बार चाटने से खांसी में लाभ होता है। यह प्रयोग स्त्रियों के प्रदर रोग में भी लाभकारी है। हथेली में 5 बूंद पानी की डाल करके दोनों हथेलियों को आपस में रगड़ें, फिर गले से शुरू कर छाती, पसली, पीठ पर ऊपर से नीचे 2 मिनट हर रोज़ 3 बार मालिश करें, खांसी ठीक हो जाएगी। 8 भाग अनार का छिलका, 1 भाग सेंधा नमक में पानी डाल करके गोलियां बना लें। 1-1 गोली दिन में 3 बार चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। इसके अलावा अनार का छिलका चूसने से अथवा पानी में भिगोकर बच्चों को पिलाने से खांसी में लाभ होता है। अमरूद को भूनकर खाने से भी कफयुक्त खांसी में लाभ होता है। कफ सारा शरीर से बाहर निकल जाता है। इसके अलावा खांसी, गले की जलन एवं फेफड़ों की सूजन हो तो पालक के रस से कुल्ला करने से लाभ होता है। 62 ग्राम सरसों के तेल में लहसुन की 1 गांठ को छीलकर उसमें पकाकर रख लें। इस तेल की सीने एवं गले पर मालिश करें। मुनक्के के साथ दिन में 3 बार लहसुन खाएं। खटाई खाना छोड़ दें। 20 बूंद लहसुन का रस अनार के शरबत में मिला करके पिएं। हर प्रकार की खांसी में लाभ होगा। 5 बादाम शाम को पानी में भिगो दें। सुबह छीलकर इनमें मिश्री और 1 कली लहसुन की मिलाकर पीस लें और खिलाएं। 2 से 3 के इस प्रयोग से काली खांसी, हुपिंग कफ ठीक हो जाती है। बच्चों को लहसुन की माला पहनाना एवं इसके तेल की मालिश भी लाभदायक है, अथवा लहसुन का ताज़ा रस 10 बूंद, शहद और पानी 4-4 ग्राम, ऐसी 1-1 मात्रा दिन में 4 बार देना लाभकारी होता है। इसके अलावा शलजम, जी हाँ, शलजम को पानी में उबालकर इस पानी को छानकर शक्कर मिलाकर के पीने से दमा, खांसी और गला बैठने के कष्ट में लाभ होता है। गला बैठना, गाना गाने वाले गायक, कलाकारों एवं भाषण या प्रवक्ताओं के लिए शलजम का साग खाना परम लाभकारी होता है। 4 चम्मच मेथी दाना 1 गिलास जल में उबालें। आधा पानी शेष रह जाने पर छानकर गर्म गर्म ही पीने से दमा एवं खांसी में लाभ होता है। यह प्रयोग अनार्तव यानी कि मासिक धर्म न आना में भी उपयोगी होता है। जुकाम, खांसी एवं कुछ बुखार रहने पर पुदीना, 5 नग काली मिर्च और नमक स्वाद के अनुसार डाल करके चाय की भांति उबाल कर हर रोज़ 3 बार पीने से लाभ होता है। जुकाम, खांसी, दमा, कफ और मंदाग्नि की शिकायत में 1/4 कप पुदीने का रस मिला करके इतने ही पानी में मिलाकर 3 बार पीने से लाभ होता है। ध्यान रखें कि पुदीने का रस भी आपको 3 ग्राम की मात्रा में ही
मिलाना होता है और आपको पीना होता है। ये कुछ एक ऐसी महत्वपूर्ण औषधियाँ हैं जिनके प्रयोग से आप अपने खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।